हल्दी और नमक डाल देंगे इसमें। इसको लाल होने तक भूनेंगे, इसको लाल होने तक भूनेंगे। लास्ट में ये नींबू डाल देंगे इसमें। मसाला मैंने ये भूंज लिया है लाल करके। अब सारे को करेले में इस भर देना है इस टाइप से। ये लेना है ऐसे मसाले को, सारे करेले को इस गरम कढ़ाई में तेल डाल के डालता है। करेला का भरवा रेडी हो चुका है।